एक छोटा सा तोता एक पिंजरे में रहता था। उसके सामने एक आईना लटका हुआ था। रोज सुबह वो आईने में खुद को देखता और धीरे से कहता, मैं अकेला हूँ। दुकान वाला वो सुनता था, हर दिन चुपचाप। एक दिन वो तोता दुकान के बाहर नहीं था। चाचा ने देखा, पिंजरा खाली था। उस दिन चाचा बाजार गया और एक दूसरा तोता लेकर आया, बिल्कुल वैसा ही। उसे दूसरे पिंजरे में रखा और दोनों पिंजरों को आमने सामने टांग दिया। अगले दिन सुबह पहला तोता वापस आया, वही आईने के सामने बैठ गया। फिर धीरे से बोला, अब मैं अकेला नहीं हूँ। लेकिन इस बार वो आईने को नहीं, सामने बैठे नए दोस्त को देख रहा था। लेकिन किसी ने लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया।